राम राम भाई सारा ने। एक उसका जुकाम खांसी के बारे में बताऊंगा। जो खांसी तो घना परेशान हो जाओ, खांसी जल्दी ना हो, दवाई ले ली, गोली ले ली, उसके बारे में बताऊंगी। अपने जो हल्दी है ना घर में, आप पिछड़ी हल्दी आप यूज करना सब्जी में, यही हल्दी से घरेलू इलाज है। इसका आधा चम्मच तो ले लिया हल्दी का, और आधा चम्मच देसी खंड का, और एक चम्मच से खाना सूंधी आऊँगी गर्म पानी का छुट्टी लेके न सो जा। खांसी तो भाई आवे को नहीं, सही इलाज। राम राम बेटा।